बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सलमान नूर और आप देख रहे हैं हबीब इलेक्ट्रॉनिक्स ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं आज की वीडियो में आपको पैनासोनिक कंपनी की इलेक्ट्रिक केटल, इसका रिव्यू, इसकी अनबॉक्सिंग, इसके तमाम फीचर और इसका पाकिस्तान में क्या रेट है, तमाम मालूमात बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबा लें। दोस्तों, इलेक्ट्रिक केटल की अनबॉक्सिंग करने से पहले इसकी पैकिंग का रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं। आप देख सकते हैं पैकिंग के ऊपर हमें टॉप पे कंपनी का नाम पैनासोनिक लिखा हुआ मिल जाता है, लाइन के नीचे केटल लिखा हुआ मिल जाता है। इसके साथ आप देख सकते हैं हमें 1000 वाट केटल लिखा हुआ मिल जाता है। ये नीचे इसका मॉडल लिखा हुआ मिल जाता है, P-002 इसका मॉडल है। इसमें आप देख सकते हैं इसकी ऊपर कंपनी ने पिक्चर प्रिंट की हुई है जो कि काफ़ी खूबसूरत है, और इसके साथ इसकी कैपेसिटी लिखी हुई है, 2 लीटर इसकी कैपेसिटी है। इसकी पैकिंग का साइड रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं। इसकी साइड पे भी हमें पहले इलेक्ट्रिक केटल और केटल की शेप, नीचे आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग प्योरिंग सिस्टम, प्लास्टिक के हैंडल, और इसके साथ हमें लिखा हुआ मिल जाता है इसके साथ ऑन ऑफ स्विच इंडिकेटर। नीचे आप इसकी जो है स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। इसकी कैपेसिटी 1.8 लीटर और 360 कॉर्डलेस जग, वाइल्ड ड्राई प्रोटेक्शन, ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन, ब्यूटीफुल कवर डिज़ाइन। आप जो इसका तीसरे नंबर का जो है ना आपका फीचर, ये मैं आपको बताता हूँ। इसका फंक्शन ये है कि आप अगर इसके अंदर पानी डाल दें, पानी जब उबलने लग जाएगा पानी बाहर नहीं आएगा, लेकिन केटल खुद ब खुद बंद हो जाएगी। ये जो है इसका ये तीसरे नंबर वाला फंक्शन है। तो जी इसके टॉप पे भी हमें यही लिखा हुआ मिल जाता है। चलें इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें पैनासोनिक कंपनी की तरफ से इसकी प्लेट मिल जाती है, और ये केटल है। केटल का रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं। आप देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील की है, और इसके ढक्कन के ऊपर भी लॉक मिल जाता है हमें। ये देखें, ये लॉक प्रेस करेंगे तो ये ढक्कन ओपन होगा, लॉक दबाएंगे तो फिर ये चल जाएगा। इसके साथ हैंडल के ऊपर हमें ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, और ये इसके जो है इसके आगे फ्रेम मिल जाता है डालने के लिए। नीचे आप देख सकते हैं इसकी ऑन ऑफ की इंडिकेटर लाइट मिल जाती है, और ये इसकी प्लेट है। ये इलेक्ट्रिक स्विच, इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए। तो इसके बाद तो ये था इसका रिव्यू। इसके बाद इसको हम आपको चला के और इसके इस्तेमाल का तरीका बताते हैं। जी दोस्तों, इसके अंदर का रिव्यू आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं प्योर स्टेनलेस स्टील है, और अच्छा मटेरियल कंपनी ने यूज़ किया हुआ है। और जो ये था इसका रिव्यू। इसके बाद इसको हम आपको चला के दिखाएंगे। जी दोस्तों, इसको चलाने की एहतियाती तदाबीर आपके साथ शेयर करते हैं। आपने पहले नंबर पे इलेक्ट्रिक स्विच लगाना है, और ये प्लेट आपने देखना है कि हमवार सतह पे रखनी है। आपने ऊंची या टेढ़ी नहीं रखनी, लेवल में रखनी है। और मेरे पास वो ही मॉडल इस्तेमाल में पड़ा हुआ है। इसके अंदर आप देख सकते हैं हम पेशावरी कहवा बना के पीते हैं, वो मौजूद है। इसको आपने फिर इसके ऊपर लेवल में रख के एक बार थोड़ा सा ला के चेक कर लेना है। बटन दबाएंगे और यहाँ से फिर ये इलेक्ट्रिक केटल ऑन हो जाएगी, और ये खुद ब खुद ऑफ हो जाएगी जब पानी बॉयल होगा। दोस्तों, आज की वीडियो, आज की अनबॉक्सिंग और इसको चलाने का तरीका, तमाम इंफॉर्मेशन आपको समझ आ गई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। और लास्ट में बात कर लेते हैं इसके रेट की। पाकिस्तान में इसका रेट है 5000 रुपये, यानी कि 5000 रुपीज़। अगर आप मुझसे लेना चाहते हैं, मेरा नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मैं आपको ये 4000 रुपये की मिल जाएगी, और पाकिस्तान में इसकी डिलीवरी फ्री मिल जाएगी, और इसकी 2 साल इसकी वारंटी भी है। ये थी आज की वीडियो। अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक ओके, अल्लाह हाफिज़।